बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्व में बन रहा कम दबाव का क्षेत्र अब चक्रवात का रूप ले सकता है। इससे भारत में अपेक्षाकृत कम नुकसान होने की संभावना है, लेकिन बांग्लादेश और म्यांमार जैसे देशों में भारी तबाही हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो 12 मई तक ये चक्रवात उत्तर से उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ेगा और फिर उसके बाद बांग्लादेश और म्यांमार की तरफ निकल जाएगा। चक्रवात को लेकर अंडमान निकोबार द्वीप समूह प्रशासन ने लोगों को सतर्क कर दिया है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र मंगलवार देर रात के बाद तेज होने की संभावना है।